घोड़ों की सर्दी जुकाम में काम आने वाला ट्रीटमेंट। हेलो दोस्तों, अभी जैसे कि वापस मौसम बदल रहा है और ये मौसम के साथ साथ भी थोड़ी थोड़ी सर्दी, जो कुछ घोड़े या घोड़ियों में इम्यूनिटी पावर कम रहता है उनमें थोड़ी सी सर्दी जुकाम की शिकायत रहती है। इसके बचाव के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जैसे घोड़ों का जो बलगम निकलता है उसके लिए बार बार कुंडिया सफाई हो, और जो पानी में भी कचरा आता है उसकी भी बार बार सफाई हो, ताकि ये बलगम वापस ना जाए। तो थोड़ा सा ट्रीटमेंट मैं आप सभी के साथ शेयर कर रहा हूँ जो भी हम कर रहे हैं। अभी हम जैसे कि इसमें एक निमोसाइड पैरासीटामोल करके मेडिसिन आती है, एक तो ये, और दूसरी मेडिसिन एमोक्सिन टेबलेट करके टेबलेट्स आती है। तो ये एक एक गोली हम सुबह शाम दोनों टाइम घोड़ों को देते हैं, और जिसमें जल्दी से जल्दी अभी जैसे हमारी एक घोड़ी को रिकवर भी हो गई है, तो ये ट्रीटमेंट भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ।